हेलो दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह गोप्रो में इंटरेस्ट रखते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं गोप्रो की अनबॉक्सिंग और अपना कुछ इनिशियल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूं। आउट ऑफ द बॉक्स हमें मिलता है गोप्रो हीरो 7 ब्लैक, जिसे इस समय मैं कर रहा हूं अनपैक, और ये आता है एक्सटर्नल गोप्रो कवर के साथ। इनसाइड द बॉक्स हमें मिलता है गोप्रो की एक मैनुअल, स्टिकर्स एंड कुछ सेफ्टी इंफॉर्मेशन जो कि डिफरेंट लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। उसके बाद गोप्रो की बैटरी, कुछ एडहेसिव माउंट्स एंड यूएसबी टाइप सी केबल जो कि यूज़ होती है गोप्रो के साथ में यह है गोप्रो माउंट जो ऑन बोर्ड हमें फ्री मिलता है। गोप्रो एक एक्शन कैम है जिसे हम लोग स्पोर्ट्स एक्टिविटी के टाइम पे रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत से लोग मोटरसाइकिल में राइड्स के दौरान गोप्रो यूज़ करते हैं, कई लोग साइकिलिंग के टाइम पे यूज़ करते हैं और बहुत से लोग इसे वाटर स्पोर्ट्स में या फिर बंजी जंपिंग या स्काई डाइविंग के टाइम पे यूज़ करते हैं। दोस्तों, गोप्रो हीरो 7 की सबसे बड़ी खासियत ये है कि किसी भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी के दौरान ये कैप्चर की हुई वीडियो को बिल्कुल शेक फ्री वीडियो क्रिएट करके देता है। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि मैं चल रहा हूँ, एक सिंपल स्पीड है और साइड आप देख रहे हैं मेरे मोबाइल फ़ोन की फ्रंट कैमरा की वीडियो और दूसरी साइड इस समय गोप्रो की वीडियो। सो अब मैं दौड़ूंगा और आप इसमें डिफरेंस खुद ही पता लगा पाएंगे। तो ये देखिए दो गाइस, मैं दौड़ रहा हूँ और लगभग काफ़ी तेज़ दौड़ रहा हूँ और गोप्रो की वीडियो आप देख सकते हैं किस तरीके से हाइपर स्मूथ है और ये इसका बहुत ही ज़बरदस्त फीचर है। तो ये दोनों वीडियोस साइकिलिंग के टाइम पे ली गई हैं और आप आसानी से डिफरेंस देख सकते हैं कि गोप्रो वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्टेबलाइज्ड है, हालांकि OnePlus 5 इस वीडियो को उतना स्टेबल नहीं कर पाया। गाइस, गोप्रो हीरो 7 आता है अपनी प्रोटेक्टिव केसिंग के साथ और इसे कुछ इस तरीके से खोला जाता है। और फिर थोड़ा सा टेक्निक लगा के आप गोप्रो को इस केसिंग से बाहर निकाल सकते हैं। और सबसे खतरनाक बात यह है कि गोप्रो में कोई भी स्क्रू माउंट नहीं है, जिसकी वजह से इस केसिंग का होना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बिना इस केसिंग के हम गोप्रो को किसी भी माउंट में यूज़ नहीं कर सकते हैं। सो गाइस, ये है हीरो 7 ब्लैक। इसके लेफ्ट साइड हमें मिलता है USB एंड HDMI स्लॉट, जो कि USB 3.0 है और HDMI छोटा वाला है। इसके बॉटम में मिलता है हमें बैटरी कंपार्टमेंट, जिसमें हम बैटरी के साथ लगाते हैं मेमोरी कार्ड जो कि माइक्रो SD कार्ड है। और इसके राइट साइड है मोड बटन। बैक साइड इसमें लगी हुई है टच स्क्रीन जो कि काफ़ी ब्राइट है और आप इसे डे लाइट कंडीशन में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अप साइड लगा हुआ है एक बटन जो कि कैप्चर करने के काम आता है और फ्रंट में मिलती है हमें एक ब्लैक एंड वाइट डिस्प्ले जो कि कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन हमें दिखाती है। साथ में ये है डायरेक्शन ओरिएंटेड। सो गाइस, जो गोप्रो हीरो 7 ब्लैक 720 पिक्सल से लेकर 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, साथ में 24 फ्रेम से लेकर 240 फ्रेम्स तक की रिकॉर्डिंग कर सकता है, लेकिन जो हाइपर स्मूथ है वो 4K 60 फ्रेम तक ही लिमिटेड है और आप 16:9 या फिर 4:3 में रिकॉर्डिंग करना सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ हमें फील्ड ऑफ व्यू चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, जिसमें 3 ऑप्शन होते हैं, सुपर व्यू, वाइड और लीनियर। और लीनियर व्यू में हमें गोप्रो के फिश आई इफेक्ट को कम करने में हेल्प मिलती है। इसके बाद इसमें आता है प्रो ट्यून, जिसकी मदद से आप गोप्रो की सेटिंग जैसे कि ISO, वाइट बैलेंस और भी अदर फीचर्स को छेड़ के अपने हिसाब से प्रोफेशनल वीडियो रिजल्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं। साथ में इसमें है एक अमेजिंग फीचर जो कि है वॉइस कमांड। तो देखिए किस तरीके से मैं वॉइस कमांड इसे देता हूँ। गोप्रो स्टार्ट रिकॉर्डिंग, गोप्रो स्टॉप रिकॉर्डिंग। तो ये कुछ कमांड्स हैं जो आप देख सकते हैं और अपने गोप्रो को दे सकते हैं। साथ में इसके राइट साइड में है एक मोड बटन, जिसकी मदद से आप फोटो, टाइम लैप्स या वीडियो मोड को आसानी से सेलेक्ट कर सकते हैं। सो ये गया गोप्रो पानी के अंदर।
दोस्तों GoPro लगभग बाय डिफ़ॉल्ट 10 फीट तक पानी के अंदर जा सकता है। उसके आगे अगर आपको इसे ले जाना है तो आपको GoPro केसिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो डाइविंग के टाइम पे यूज़ होती है। सो गाइज़, ये है GoPro Hero 7 की माइक्रोफोन ऑडियो क्वालिटी। और जैसा कि अगर आप एक GoPro यूज़र होंगे तो ऑलरेडी आप जानते होंगे कि GoPro Hero 4 के बाद जितने भी GoPros आए हैं उनकी ऑडियो उतनी अच्छी नहीं रही, लेकिन इस बार जो Hero 7 था इस डिपार्टमेंट में इम्प्रूवमेंट किया है और ये आप बता सकते हैं बिल्कुल अभी इस ऑडियो क्वालिटी से। तो इस समय मैं फ्रंट में हूँ एज आप देख सकते हैं। अब मैं कैमरा को टर्न अराउंड करता हूँ और दिखाता हूँ कि बैक साइड से इसकी ऑडियो कैसी है। सो गाइज़, इस समय आप देख सकते हैं कि मैं बैक साइड से GoPro के बैक साइड से हूँ और बैक साइड से इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है ये आप अभी बता सकते हैं। इसमें कुछ भी एडिटिंग नहीं है। और ये देखिए कुछ बहुत से पेड़, जैसा कि गांव का माहौल होता है, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये देखिए पुराने जो घर था वो डैमेज हो गया था, सो टूट गया है, बाकी हिसाब किताब ठीक है। सो अप्रॉक्स 7 बजने वाली हैं और अभी आप देख रहे हैं GoPro का लो लाइट परफॉर्मेंस कैसा है ये आप देख के बता लीजिए। इस समय मैंने सेटिंग्स थोड़ा सा मैनुअल सेटिंग की है। 1080 पिक्सल्स में 1080p में रिकॉर्ड कर रहा हूँ और 30 फ्रेम पर सेकंड जो है फ्रेम रेट है। और बाकी ऑडियो में मैंने रॉ ऑडियो को काफ़ी हाई किया है, कुछ और सेटिंग्स में मैंने छेड़खानी की है। अब आप देख सकते हैं कि किस तरह की ये इमेज क्वालिटी दे रहा है। सो ये है टोटल नाइट परफॉर्मेंस। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैं रोड पे ट्रैवल कर रहा हूँ और यहाँ पे पूरा लाइट सोर्स, स्ट्रीट लाइट्स हैं, गाड़ियों की लाइट हैं और अगल बगल से जो लाइट आ रही हैं वो हैं। और आप यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हैं। साथ में लो लाइट में इसका जो हाइपर स्मूथ स्टेबलाइजेशन है उसमें ये स्ट्रगल करने लगता है, ऐसा मुझे फील हुआ है। GoPro Hero 7 ब्लैक में लगा हुआ है, 12 मेगापिक्सल का कैमरा और ये कुछ फोटो सैंपल्स हैं जो कि सुपर फोटो ऑन करके कैप्चर किए गए हैं। इसके अलावा फोटोग्राफ्स में आप टाइमर का यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट कुछ आने वाले हैं सिनेमैटिक शॉट्स जो मैंने खींचने की कोशिश की GoPro Hero 7 ब्लैक से। सो गाइज, यही था मेरा बेसिक एक्सपीरियंस GoPro Hero 7 का। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक दे सकते हैं। साथ में अगर आपका कोई भी सुझाव हो GoPro रिगार्डिंग तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हों जो मैं टेस्ट कर सकता हूँ इस GoPro Hero 7 में तो ज़रूर बताइएगा। बाकी इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू दोस्तों। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।